ये एक LG की टीवी 24 इंच का पावर सप्लाई है एंड यहाँ पर जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, जो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, वो है इसका ये LCD इन्वर्टर। यहाँ पर इसमें 2 मॉसफेट लगते हैं, जिसमें कि एक यहाँ पर ये रखा हुआ है। मैं आपको इसका नंबर बता दूँ अगर दिखा पाऊंगा तो। ये P605 ये एक मॉसफेट यहाँ पर लगे हुए थे, ये 2 मॉसफेट लगे हुए थे, जिसमें से एक ख़राब हो गया और एक हमें नहीं मिला। तो हम यहाँ पर एक ये इन्वर्टर लगाने वाले हैं। इस इन्वर्टर को यहाँ पर लगाने के लिए ये जितना भी एरिया है इसको हम पूरे को खाली करेंगे, देन उसको एज इट इज़ यहाँ पर लगा देंगे, ताकि हमारे जो ये वाले कनेक्शन है वो एज इट इज़ इसके अंदर लग जाएँ। इसको लगा करके फिर हम आपको दिखाते हैं। बाकी पूरा वीडियो देखने के लिए आप नीचे क्लिक कर सकते हैं। वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर भी आपका कोई डाउट या सजेशन रहता है तो आप कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।